हेलो, वेलकम टू अरविंद सिंह एकेडमी। वी आर डिस्कसिंग इंटीग्रेशन एंड टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस सम स्पेशल टाइप ऑफ इंटीग्रेशन एंड दैट विल बी समथिंग इन रैशनल फॉर्म, इंटीग्रेशन ऑफ रैशनल फॉर्म। सो लेट मी डिस्कस दिस। दिस इज अ वीडियो लेक्चर नंबर 13। आई होप यू हैव ऑलरेडी वॉच पार्ट 1 टू पार्ट 12 बिफोर वॉचिंग पार्ट 13। एंड इन दिस लेक्चर वी आर गोइंग टू डिस्कस द इंटीग्रेशन ऑफ रैशनल फंक्शन। इंटीग्रेशन ऑफ रैशनल फंक्शन, इंटीग्रेशन ऑफ रैशनल फंक्शन, रैशनल फंक्शन, राइट? व्हाट टू डू टू आंसर सच क्वेश्चन लाइक हियर px प्लस क्यू डिवाइडेड बाय ax स्क्वायर प्लस bx प्लस c, इंटीग्रेशन ऑफ दिस टाइप, और इंटीग्रेशन ऑफ दिस टाइप px प्लस क्यू अंडर रूट ax स्क्वायर प्लस bx प्लस c, इंटीग्रेशन ऑफ दिस, और मे बी इंटीग्रेशन ऑफ दिस टाइप px प्लस क्यू px प्लस क्यू इंटू अंडर रूट एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी डी एक्स। दिस टाइप इट मीन्स एनी वेयर वेयर पी एक्स प्लस क्यू इज इन न्यूमरेटर, डी न्यूमरेटर इज ए क्वाड्रेटिक और लीनियर इन न्यूमरेटर एंड क्वाड्रेटिक इन स्क्वायर रूट इन डी न्यूमरेटर, हेयर लीनियर एंड साइड वाइज अंडर रूट क्वाड्रेटिक। All these questions can be solved by using this trick that there is a substitution. Px plus q can be written as a into d by dx of quadratic function. Quadratic function without root. Quadratic function, right? Plus some unknown constant b. Here a and b are arbitrary constant. Where a and b are constant that we can calculate. It means we need to write here that px plus q would be what? Px plus q would be, px plus q can be written as a into derivative of quadratic function, that is 2ax plus b, 2ax plus b, right? Plus b. Now we can compare the coefficient of x both the sides, 2aa into x plus ab plus b like this, and px plus q. So on the basis of that, on comparing like coefficient both the sides, on comparing like coefficient both the sides, like coefficient, we will be able to get it. The value of a will be what? P is equal to 2aa, so a will be p by 2a, and b will be obtained by using this, that q minus ab is equal to b, q minus ab is equal to b, and if you put the value of a, you will be able to get it, that q minus a is p by 2a into b, and that will come. So here we can calculate like this, and if we find the value of a and b, put here in this equation, and thereafter integrand will be quite easier and we can calculate it. So such question can be solved by using this fact. This is a rational function, and rational function can be integrated by using this type of formation of equation, that is transformation of linear function in this form. So let us discuss. I hope you got it, what to write and how to write, and thereafter we can solve some questions as well. So let us discuss some question, and question is here. First question I am going to discuss today, this is I is equal to 2x plus 3 upon x square minus 2x plus 4 dx, like this, right? Okay, or even I can write
थ्री, ठीक है, 2x² - 2x + 3, कुछ भी ऐसा लिख सकते हैं, इवन 5 लिख सकते हैं, आप कोई भी कांस्टेंट लिखो, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो ऐसा करने से क्या होगा, ऊपर में लीनियर फंक्शन है, यानी इस लीनियर फंक्शन को ऐसा लिखना था, कैसा लिखना था, इस लीनियर फंक्शन को लिखना था हमें 2x + 3 को लिखना था a इंटू डेरिवेटिव ऑफ दिस दैट इज 2x - 2 + b। डेरिवेटिव ऑफ दिस, इसका डेरिवेटिव क्या होगा, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव 2x और -2x का 2 + b। अगर हम कोफिशियंट को कंपेयर करें तो कंपेयरिंग द लाइक कोफिशियंट बोथ द साइड्स, कंपेयरिंग लाइक कोफिशियंट बोथ द साइड्स, कोफिशियंट बोथ द साइड्स, वी विल गेट 2a, हियर द कोफिशियंट ऑफ a विल कम 2a एंड हियर 2, सो 2a इज इक्वल टू 2, दिस इंप्लॉय a इज इक्वल टू 1 एंड -2 हियर इट विल व्हाट कम, -2a + b, -2a + b इज कांस्टेंट टर्म एंड हियर कांस्टेंट टर्म इज 3, इफ आई पुट a इज इक्वल टू 1 देन व्हाट विल कम, -2 + b इज इक्वल टू 3 एंड देयरफॉर b इज इक्वल टू 5, सो b इज इक्वल टू 5 एंड a इज इक्वल टू 1, इट मींस this integrand can be written as, this numerator can be written as, now this integration will come up like what, I is equal to, this can be written as, this can be written as 2x can be written as 2x - 2 + 5, obviously 5 - 2 is 3, and denominator would be x² - 2x + 5 dx. Now we can separate it. 2x minus 2 upon x² - 2x + 5 dx plus 5 upon, I can write x² - 2x + 5 dx. Can I write like this? Now this is the derivative of denominator. Denominator, this is a derivative of denominator. So upar mein agar d niche wale ka derivative ho तो हम क्या लिख सकते हैं, log ऑफ नीचे वाला यानी 2x + 5। सिंपल सा लॉजिक है कि इसको t पुट करेंगे तो ये dt हो जाएगा, dt by t, और dt by t को हम क्या लिख सकते हैं, log t plus, अब यहाँ पे ये 5 बाहर आ गया और इसको परफेक्ट स्क्वायर बना सकते हैं, तो इसको x के कोफिशियंट के हाफ का स्क्वायर प्लस करेंगे और माइनस करेंगे। उम्मीद है कि आपको ये पता चल गया होगा कि इसको ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, x² + a² यानी 1/a tan inverse x/a, तो आंसर हो जाएगा log x² - 2x + 5 + a 1/a यानी 5/2 tan inverse x - 1/2 + c, एंड ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको इन सारी बातों को ध्यान में रखना होगा, ठीक है, कि क्वेश्चन किस टाइप का है, अगर किसी पर्टिकुलर टाइप का है तो उसको सॉल्व करने का पर्टिकुलर तरीका ही होगा, उसी तरीके को एडॉप्ट करने में सहूलियत रहेगी, आसानी रहेगी और आप क्वेश्चन कर पाएंगे। अब एक क्वेश्चन और लेते हैं, ये देखिए 1 - 2x upon √3 - x² + 5x, कुछ इस तरह का डीएक्स। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का क्या तरीका हो सकता है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका ये हो सकता है कि हम 1 - 2x upon 3 - x² 5x, यानी जैसा कि हमने सीखा है उसी पैटर्न पे इसको लिखना होगा। 1 - 2x कैन बी रिटन एज a इंटू डेरिवेटिव ऑफ दिस, इसका डेरिवेटिव क्या होगा, 2x + 5, 3 का डेरिवेटिव 0 हो जाएगा। रूट नहीं लेना है, रूट नहीं लेना है, रूट के अंदर का सिर्फ क्वाड्रेटिक फंक्शन लेना है b। अब इसको आप कंपेयर करें, अगर आप चाहें तो थोड़ा सा और मैं इसे भी लिख सकता हूं, 2ax + 5a + b, कंपेयरिंग लाइक कोफिशियंट व्हाट वी विल गेट, ऑन कंपेयरिंग लाइक कोफिशियंट वी गेट -2a इज इक्वल टू -2, -2a = -2 and therefore a = 1
and 5a plus b, constant term is here, constant term, and there is a constant term 1, so can be compared as 1. So 5 plus b is equal to 1, that is b is equal to minus 4. If I put all these things here, then what will come? If I put all these things, then I will be equal to here, this a is 1, 1 minus that is minus 2x plus 5 plus b is what? Minus 4. So minus 4 upon under root 3 minus x square plus 5x dx. ये देखिए यहां पे है, ये minus 2x plus 5 सेपरेट कर दिया इसको, under root 3 minus x square plus 5x, और ये हो गया माइनस डीएक्स और माइनस फोर इंटू डीएक्स अपॉन अंडर रूट थ्री माइनस एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स. यहां पे नीचे वाले का डेरिवेटिव है ऊपर, लेकिन नीचे वाला रूट में है. ऐसे अगर होता तो हम क्या लिख देते, लॉग, लेकिन रूट में अगर हो और ऊपर उसका डेरिवेटिव हो तो ये टू रूट नीचे वाला हो जाता है. क्यों हो जाता है अभी बताते हैं, बट फिलहाल के लिए लिखने दीजिए मुझे कि इसको लिख सकते हैं टू रूट नीचे वाला. क्यों, डायरेक्ट आप भी लिख सकते हैं, अभी लिख रहा हूं क्यों, इसको बताऊंगा अभी कि क्यों होता है. और यहाँ फोर, ये dx अपॉन, यहाँ फिर हमने क्या करना है, परफेक्ट स्क्वायर बनाना है जी. तो परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए माइनस कॉमन लोगे तो एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स माइनस थ्री हो जाएगा रूट के अंदर, है ना. अब देखते हैं इसको, दोबारा देखते हैं, ये हो गया टू, आया हमारा क्या, टू अंडर रूट क्या था हमारा, यहाँ था थ्री माइनस एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स, थ्री माइनस एक्स स्क्वायर एंड प्लस फाइव एक्स, थ्री माइनस एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स, और यहाँ पे हमारा आ गया माइनस फोर डी एक्स अपॉन अंडर रूट में माइनस कॉमन लिया है ना, और एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स माइनस थ्री है, एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स माइनस थ्री, इसमें एक्स के कोफिशियंट के स्क्वायर प्लस कर देंगे, यानी फाइव बाई टू का स्क्वायर प्लस कर देंगे और फाइव बाई टू का स्क्वायर माइनस कर लेंगे. तो ये बड़ा ब्रैकेट आप दे दिए, ठीक है, बड़ा ब्रैकेट. क्या होगा अब ऐसा करने से, क्या होगा, ये होगा कि यहाँ पे आंसर आ जाएगा टू अंडर रूट थ्री माइनस एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स माइनस फोर, और यहाँ पे हो जाएगा डी एक्स अपॉन अंडर रूट, अंडर रूट में माइनस बाहर ही है, और ये आ जाएगा एक्स माइनस फाइव बाई टू का होल स्क्वायर. बोलिए कौन कौन से टर्म इसमें मिलेंगे, ये वाला ए स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर, बचा क्या, बचा माइनस थ्री और माइनस ट्वेंटी फाइव बाई फोर, ट्वेंटी फाइव बाई फोर. ये दोनों, ये जो टर्म है, ये टर्म हमने अलग कलर से लिखा है ताकि ये डिफाइंड हो आपको कि कौन कौन से टर्म बच गए, एक ये और एक ये. इसका फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेल्व इज माइनस थर्टी सेवन बाई फोर, और इस माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये पहले आ जाएगा और ये बाद में आ जाएगा, तो ये हो जाएगा टू अंडर रूट थ्री माइनस एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स माइनस फोर डी एक्स अपॉन अंडर रूट में थर्टी सेवन, अंडर रूट थर्टी सेवन बाई टू का होल स्क्वायर हो जाएगा माइनस एक्स माइनस फाइव बाई टू का होल स्क्वायर हो जाएगा, है ना. ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, आपको पता तो होगा कि इसको क्या लिखते हैं, ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर को क्या लिखते हैं बच्चों, ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर रूट में हो तो साइन इनवर्स एक्स वाली फंक्शन आती है, इसके सिवाय कुछ और नहीं आता. तो ये हो जाएगा साइन इनवर्स एक्स बाई ए, ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू साइन इनवर्स एक्स, एक्स का मतलब एक्स माइनस फाइव बाई टू, ए का मतलब रूट थर्टी सेवन बाई टू, तो प्लस सी, अर्थात ये हो गया टू अंडर रूट थ्री माइनस एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स माइनस फोर साइन इनवर्स टू एक्स माइनस फाइव अपॉन रूट थर्टी सेवन प्लस सी. एलसीएम टू ऊपर भी आएगा नीचे भी आएगा, दोनों कैंसिल हो जाएंगे.
तो इस तरीके से क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते हैं। जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन होगा जिसमें रैशनल फंक्शन हो या इस टाइप का कोई भी पैटर्न हो, तो उसको सॉल्व करने का यही तरीका है। इस तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। होपफुली ये बात आपको समझ में आ गई होगी। ठीक है, एक दो क्वेश्चन और लेते हैं और देखते हैं कि कैसे इसको करेंगे। ठीक है, ये लिखा है इंटीग्रेशन इज इक्वल टू एक्स अपॉन 1 माइनस 2x प्लस x स्क्वायर, 1 माइनस 2x प्लस 2x स्क्वायर, लाइक दिस। अब इसको कैसे करोगे? यहां भी ये लीनियर फंक्शन है, जरूरी नहीं है कि दो टर्म हो, एक टर्म भी हो सकते हैं। तो अब इसको उसी तरह से लिखना पड़ेगा हमें कि नोमिनेटर इज इक्वल टू ए इंटू डिनोमिनेटर, इसका डेरिवेटिव 4x माइनस 2 प्लस b। कंपेयरिंग लाइक कोफिशियंट अगर हम करें तो क्या मिल जाएगा? कंपेयरिंग लाइक कोफिशियंट, सो व्हाट विल हैपन? यहाँ पे मिलेगा 4a इज इक्वल टू 1, 4a इज इक्वल टू 1, दैट इज a इज इक्वल टू 1/4। कॉन्स्टेंट टर्म इधर क्या है? -2a प्लस b, और इधर कॉन्स्टेंट टर्म क्या है? कुछ नहीं मतलब 0, यानी b इज इक्वल टू 2a, और a क्या है? 1/4, तो b क्या हो गया? 1/2। अब हम इस क्वेश्चन को इंटीग्रेट करना चाहते हैं, तो इंटीग्रेट करते हैं। यहां से क्या हो जाएगा, इस फंक्शन के बदले अगर हम ये सारी चीज लिख दें, a के जगह पे 1/4, ठीक है, यहाँ पे देखिए 1/4, इसको लिख सकते हैं 1/4 4x माइनस 2, और b के जगह पे 1/2, और नीचे क्या है हमारा? ये है 1 माइनस 2x प्लस 2x स्क्वायर, और ये है dx। इसको अलग अलग करें तो क्या होगा? अब इसको अलग अलग करेंगे तो ये 1/4 बाहर आ जाएगा, है ना, और ये 4x माइनस 2 अपॉन, नीचे में ये आ जाएगा 2x स्क्वायर माइनस 2x प्लस 1। बोलिए, आ जाएगा ना ऐसा? तो ऐसा आ जाएगा कि x स्क्वायर माइनस 2x प्लस 1, ये आ जाएगा, और यहां पे आ जाएगा 1/2 बाहर, और ये हो गया dx अपॉन 2x स्क्वायर माइनस 2x प्लस 1, -2x प्लस 1। इसी को रिशफल करके लिख दिया यहाँ पे। नीचे वाले का ऊपर डेरिवेटिव है तो 1/4 log ऑफ नीचे वाला लिखने में कोई शर्म नहीं है, ठीक है, प्लस 1/2। यहां पे क्या होगा? 2 और कॉमन ले लिए तो 4 हो गया। परफेक्ट स्क्वायर बनाना है, कोई नई बात है नहीं। x स्क्वायर माइनस x प्लस 1/2, अब ये हो गया 1/4 log ऑफ 2x स्क्वायर माइनस 2x प्लस 1 प्लस 1/4। इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए क्या करेंगे? एक्स के कोफिशियंट के हाफ का स्क्वायर, यानी हाफ का स्क्वायर प्लस कर देंगे और हाफ का स्क्वायर माइनस कर देंगे, तो एक्स माइनस हाफ का होल स्क्वायर बन जाएगा, और यहाँ 1/4 माइनस करोगे तो 1/4 बच जाएगा, तो 1/4 बच जाएगा। इसका मतलब है कि यहाँ पे हम 1/2 का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर के पैटर्न में फिर हो गया, और अब इसको हम आंसर लिख सकते हैं। क्या आंसर आएगा? आंसर आएगा यहाँ पे, अब जरा देखिए, ये आंसर आएगा कि इस इंटीग्रेंड का आंसर हो जाएगा 1/4 log ऑफ 2x स्क्वायर माइनस 2x प्लस 1 प्लस 1/4, और x स्क्वायर प्लस a स्क्वायर 1/a tan inverse x/a, तो 1 प्लस 1 बाई 1 अपॉन 1/2, दैट इज 2, tan इनवर्स x/a, x माइनस 1/2 डिवाइडेड बाई 1/2 प्लस c। So, आप इसको आराम से ये लेके 2 से कट जाएगा, और इसलिए इसके जगह पर चूंकि हमारे पास थोड़ी स्पेस कम है तो हम यहाँ 2x माइनस 1 अपॉन 2 से 2 भी कट जाएगा, तो मैं इसको सीधे लिख देता हूँ 1/2, है ना, 1/2, और ये हो जाएगा tan इनवर्स 2x माइनस 1, सीधे 2x माइनस 1, और सी ये हो जाएगा आंसर। इस तरीके से हम क्वेश्चन को कर सकते हैं। अब दो बातें हैं जो मैंने छोड़ दी है, बताई नहीं है। एक तो हमने ये बात कही थी अभी आपको
कि ये कैसे होता है। अगर ऊपर में रूट हो और नीचे में, ऊपर में डेरिवेटिव हो नीचे रूट में हो, तो ये 2√x(f(x) कैसे होगा। यानी मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर ऊपर में f(x) हो, ध्यान से देखिए जरा, ये टाइप, ये रिमेम्बर याद करने वाली बात है और इसको आप याद रखेंगे तो अच्छा रहेगा, f(x) और नीचे में रूट के अंदर f(x) हो इंटीग्रेशन में, तो इसको आप 2√f(x) याद रखें, 2√f(x+c) लिखना चाहें, क्यों और कैसे। ठीक है, इस सवाल का जवाब ढूंढते हैं कि ऐसा क्यों और कैसे होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे जो क्वेश्चन था जिसका हमने सीधा सीधा आंसर लिख दिया था कि इसका डेरिवेटिव ऊपर है -2x+5 अपॉन 3 -x² + 5x। चलिए इसको करते हैं पहले और देखते हैं कि ऐसा कैसे हुआ था। -2x+5 अपॉन, नीचे में क्या था, रूट के अंदर था, क्या फंक्शन था रूट के अंदर, 3 -x² + 5x, 3 -x² + 5x, 3 -x² + 5x ये था। और इसको हमने कहा था कि चूंकि ये नीचे का डेरिवेटिव ऊपर है तो आप 2√f(x) डायरेक्ट लिख सकते हैं। आइए देखते हैं कि ऐसा क्यों होता है। हम नीचे वाले को अगर टी स्क्वायर पुट कर लें, रूट में है तो टी स्क्वायर पुट करने से अच्छा रहता है, पुट कर लिया नीचे वाले को 3 -x² + 5x को टी स्क्वायर। अब 3 का डेरिवेटिव 0, -2x+5 आएगा और x का dx, ये पूरी चीज dx आए तो ये हो जाएगा 2t dt। ठीक है, तो इस पूरे चीज के बदले आप क्या लिख सकते थे, आप लिख सकते थे 2t dt। और यहाँ पे अंडर रूट के अंदर वाली चीज को आपने टी स्क्वायर पुट किया है √t² तो ये बाहर आके टी हो जाएगा, 2 बाहर आ गया, ऊपर में t dt और नीचे में भी t, t से t कट गया और क्या आ गया, अगला टर्म आ गया आपका 2 इंटीग्रल dt। और 2 इंटीग्रल dt का मतलब t+c, और t क्या है, ये इसका अंडर रूट, यानी क्या आ गया, 2√3 -x² + 5x। तो जब भी ऐसा कुछ होगा तो देख लिया आपने यही आया है और हमने यही बात लिखी थी, यहाँ पे 2√ लिख दिया था, ये 2 और ये अंडर रूट, वही फंक्शन नीचे वाला, तो 2√ नीचे वाला लिख दिया था, ये कभी भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। यानी दो बातें आपकी कंसेप्चुअली ट्रिक टाइप आपके दिमाग में आ गई, एक ये आनी चाहिए, अगर नहीं आई है तो आनी चाहिए। कौन कौन सी बातें आ गई, एक तो ये कि f(x) ऊपर f(x) हो नीचे f(x) हो इंटीग्रेशन dx, तो इसको हम log ऑफ f(x) लिख देंगे प्लस c लिख देंगे। दूसरी बात, एक इंपॉर्टेंट बात हो गई, दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अगर ऊपर में f(x) है और नीचे में √f(x) है तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, 2√f(x), 2√f(x+c, तो ये चीज होना चाहिए और ये इसका इस्तेमाल हम कहीं पर भी कर सकते हैं, हमने वहां पे भी किया था आगे भी करेंगे, और इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा जब भी, तो हम इस ट्रिक का इस्तेमाल जरूर करेंगे। ठीक है ना, तो ये आपने देखा कि जब भी ऐसा कोई फंक्शन हो तो हमें क्या करना चाहिए कि हमें न्यूमरेटर्स को ए इंटू डेरिवेटिव ऑफ न्यूमरेटर क्वाड्रेटिक फंक्शन प्लस बी लिखना जरूरी है, अदरवाइज क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। ठीक है ना, अब मान लीजिए इसका एप्लीकेशन भी हो सकता है क्या, हाँ हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता। तो आप इसको देखिए कि हमने लिखा कि कुछ फंक्शन ऐसे, क्वेश्चन लेता हूँ एक, कौन सा क्वेश्चन अब लेना चाहिए मुझे, क्वेश्चन नंबर पता ही नहीं है, चलो जो भी है अब लिख देता हूँ, यहाँ पे क्वेश्चन है 7 हो गया, मान लो 8 होता होगा, ये लिख दिया आई इज इक्वल टू क्या होगा, यहां पे है sin(x cos(x) dx और नीचे में है कि sin(2sin²x + -cos²x + 5) ऐसा कुछ, 2 sin²x + cos(x - +5) लाइक दिस।
तो क्या करें? ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या वही तरीका बचेगा? हाँ होगा, क्यों? साइन एक्स को टी पुट कर लेते हैं। जरा देखिए, कॉस एक्स डीएक्स आपको दिखाई दे रहा है, या कॉस एक्स को भी पुट कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। तो हमने यहाँ पुट कर लिया साइन एक्स को टी, तो क्या हो जाएगा? कॉस एक्स डीएक्स इज इक्वल टू डी टी हो जाएगा। हो जाएगा ना, कॉस एक्स डीएक्स क्या हो जाएगा? डी टी। तो कॉस एक्स डीएक्स को हमने लिख दिया यहाँ पे, ध्यान से देखिए, ये लिख दिया हमने, सॉरी कलर चेंज कर दीजिए, हाँ ये हमने लिख दिया यहाँ पे कॉस एक्स डीएक्स के बदले डी टी, और साइन एक्स के बदले टी डी टी। नीचे हो गया 2t² और कॉस स्क्वायर एक्स को 1 - sin² x लिख सकते हैं, और साइन स्क्वायर एक्स टी स्क्वायर हो गया +5। अब ऐसा करने से ये हो गया टी डी टी अपॉन 2t² +t² 3t² हो गया। यहां से -1, यहां से +5, तो क्या मिल जाएगा? +4। अब देखिए कि नीचे वाले का डेरिवेटिव ऊपर है क्या? हाँ है। कैसे? 3t² का 2t, t² का 2t तो होता ही है, तो अगर नीचे वाले का डेरिवेटिव होने के लिए ऊपर कितना होना चाहिए? 3t² का डेरिवेटिव होने के लिए ऊपर 6 चाहिए, तो हम 6 से मल्टीप्लाई और 6 से डिवाइड कर सकते हैं। ये सिचुएशन की बात हम कर रहे हैं, ये 6t dt हो जाएगा। नीचे वाले का डेरिवेटिव ये है, अब इसका मतलब नीचे वाले का ऊपर डेरिवेटिव है, तो आप लॉग ऑफ नीचे वाला लिख सकते हैं, 3t² +4 + c लिख सकते हैं, यानी 1/6 log 3t² यानी 3 sin² x + 4 + c आंसर आ जाएगा। इसका और भी तरीका हो सकता था, ये तो कोइंसिडेंसली ऐसा बन गया है, नहीं तो इसको ये भी कर सकते थे कि cos² x को 1 - sin² x लिख देते, तब भी ये बात बन जाती। इसको अल्टरनेटिवली भी हमें कर सकते हैं, अल्टरनेट मेथड इसका ये भी हो सकता है। चलिए देखिए क्या लिख दिया हमने, साइन एक्स कॉस एक्स पुट कर ले हम sin² x को टी, sin² x को टी पुट कर लेंगे तो क्या मिल जाएगा? साइन एक्स को पुट करने के बजाय sin² x को टी पुट कर ले तो ये हो जाएगा साइन एक्स कॉस एक्स 2 sin² x cos x dx इज इक्वल टू डी टी। तो इसके बदले लिख देंगे 1/2 dt इसके बदले, और यहां हो जाएगा 2t sin² x के बदले 2t, और यहां से मिल जाएगा 1 - t, माइनस माइनस प्लस, तो ये हो जाएगा 3t + 4, और नीचे वाले का ऊपर डेरिवेटिव होने के लिए 3 और चाहिए, तो 3 से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे, तो 1/6 हो जाएगा नीचे, और नीचे वाले का ऊपर डेरिवेटिव है, तो लॉग ऑफ नीचे वाला 3t + 4 + c आंसर आ जाएगा। टी को हम क्या पुट किए थे? sin² x, तो डायरेक्टली आपका आंसर आ जाएगा 1/6 log 3 sin² x + 4 + c। तो ये भी एक तरीका हो सकता है, इस तरीके से भी आप सॉल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। होपफुली आपको इसका एप्लीकेशन समझ में आ गया होगा कि जब इस तरह के रैशनल फंक्शन होंगे तो उसको इंटीग्रेट करने का क्या तरीका होगा, और ये सारे चीज अगर आपको समझ में आ गया है तो आप इस पे कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें, और जब आप इस क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे तो आपको कोई दिक्कत आ भी सकती है, वैसे अच्छी तरह से तो पढ़ लिया होगा, कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी अगर कोई दिक्कत आती है तो आप जरूर हमें लिखें। हमारा ईमेल आईडी आपको बस पता ही होगा, arvindsinghacademy@gmail.com। हमें बता के आपको खुशी होगी, और आप तब तक के लिए नमस्कार, मजे करें, एंजॉय करें, मस्त रहें, और यूं ही अपना प्यार हम पर बरसाते रहें, वीडियो चैनल को देखते रहें, और कोई दिक्कत हो तो पूछते रहें। थैंक यू वेरी मच।